Human migration has been occurring for centuries. It is generally driven by economic considerations and the desire for a better life. Migration patterns have become complex. Those seeking a better life can come face to face with exploitation and deception. Poverty and gender discrimination are two major factors viewed to contribute towards human trafficking in Pakistan. It's very common to sometimes see girls from the frontier province who had been kidnapped and sometimes even bought, and then they are unfortunately being used in Punjab's red light areas. बहुत से केसेस ऐसे हैं जी जो अगर शादी करके आती हैं यहाँ पे लाहौर में, उसके बाद उनका तीन चार बच्चे हुए, उनको छोड़ गया जिसके साथ उसने शादी की थी, तो फिर उसके ऐसा ऐसा वो यहाँ तक पहुँच जाती हैं, कोई ना कोई उनको यहाँ तक ले आता है, फिर वो वापस जाने के काबिल नहीं रहती, फिर उनको मजबूरी यहीं पर कमाना पड़ता है और वो इस तरह से भी वापस नहीं जाती हैं, अपनी शनाख्त भी खो बैठती हैं कि अगर हम शनाख्त भी हमने जाहिर करवाई तो ये ना हो कि हमें कोई मार दे। Human trafficking in women results in gradual destruction of a woman's identity. अल्लाह के मेराजी में हमको आदि नकोर के वन खबर वन वन दाम लड़ा लराजी और दरोग ने शब्द दाम लड़ा लराजी एको में वरकड़े नवन कोकोर वन नवमला ब्याह के साथ तीर शिखापा शम खापा शम ने ब्याह इनके अपने अपने नेटवर्क्स हैं, उन नेटवर्क्स के थ्रू जो है ना औरतें लड़कियां जो हैं वो खुद ब खुद ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाती हैं। इस काम में पैसा बहुत है, इजी काम है, इजी काम एंड इजी गो। और इसमें आप देख लें कि उनको गांव में जाके ये बता देते हैं जी आपकी बेटी वहाँ पे कोठी में काम करेगी, उनके उनके कोठी का ख्याल रखेगी, बर्तन धोएगी, कपड़े धोएगी, उसको इतनी तनख्वाह मिलेगी, आप अपनी बेटी को हमारे साथ भेज दें। ये वो लोग होते हैं जो आपस में जानते भी होते हैं दूसरे को, अननोन पर्सन किसी लड़कियों को लेके नहीं आ सकता। फिर वो लड़की जब कोठी में आ जाती है फिर उसके साथ एक मिसहैप होता है, फिर उसको ये कह दिया जाता है कि चलो ये जो होना था वो तो हो गुजरा, अब तुम अच्छे तरीके से इस फील्ड में आ जाओ और घर वालों को पैसे भेजती रहो, उनको क्या पता वो कौन सा आके देख रहे हैं। अच्छे लसुन रुपये जैसे गागी लगो लेगा सुबह में हम लगो ले कल इस वक्त में लेके ताना तासी का बच्ची में वाले तो क्या तलाश है कि क्या मिले तो क्या तलाश ना थी क्या तलाश ना थी कि बच्चा प्री जी पा गई प्री। The prevention and control of human trafficking ordinance should be revised to include internal trafficking and the role of police to address human trafficking in Pakistan. The legal and judicial constraints and the impunity enjoyed by the perpetrators of the crime are the main reasons as to why the phenomena of human smuggling and trafficking continue to flourish. Human traffickers can lure women and children with promises of a better future and then force them into lives of prostitution and enslavement. Shrouded in mystery, the death of her daughter has left Shaheen with regrets and pain. Trafficked people are usually the most powerless minorities. They often come from poorer areas where opportunities are limited, and they often are displaced persons or refugees. خیب افغانستان کی جگاڑی دی نو لوگر زید خوش ورتوی گنا اغذینا نو پیلا دما مور نوا مور کے بعد ما پلار مرشا ترما وا نو جنت خان نی وا دور ار دیا دی سغه زبانو دی میران شاہ روڈ بندرا واسطوں نغتا دی خبر دا ورژال
مدل خپل تر کو ته به شي زنه راوړم زه بازار ته څنګه ته کې نه کنه زه سره ځم می صحیح را اته غره تل بل سړی مته ته سره غلل وی ته غره تر پسې جوړه ما هغه ته په ما باندې خرڅه کی خو تکلیفونه بس بیا تر راستم زه دی کوهار دراستم کوهار کی زه په خرڅه کوم The main issue is because women always, women and young girls considered as a commodity. This is a very much hidden crime and very much protected by the communities. Trafficked women find it very hard to break the chains of bondage. The laws often do not recognize the trafficked person as a victim. The trafficker takes away the basic human rights of a victim. मामा का लड़का ने बोला चलो तुम मकसद इधर बहुत परेशान रहती हो तुम चलो मेरे साथ कराची में ये नहीं मुझे पता था कराची कितनी दूर है तो कराची में चलो तुम मकसद 8-10 दिन उधर रहना है वह मायना रहना है रह के वापस कर देंगे अब ट्रैफिकिंग है और ऐसी ट्रैफिकिंग है कि ये बिल्कुल ये भी एक हकीकत है कि यहाँ से दुबई भी लड़कियाँ भेजी जाती है बांग्लादेश से लड़कियाँ खरीदी जाती हैं ये तो हद तक ज़्यादा है डबल मजबूरी थी ना एक तो मेरी टांग कमज़ोर थी दूसरे नंबर पर ये रिश्ता नहीं था हमारे पास रिश्ता होता तो फिर मुझे रिश्ता मिल जाता वट्टा सट्टा कहते हैं ना हमारे सुरे की लोग जो है ना वट्टा सट्टा कहते हैं शुरू से ही चली आ रही है भी मकसद एक रिश्ता दे दो एक ले लो ये हमारा मसला है ज़्यादा तो हमारे पास तो रिश्ता था नहीं हम दो भाई थे सिर्फ बहन थी तो वो बचपन में ही मर गई थी तो वो इसकी वजह से फिर मेरे वालिद ने मुल खरीदा रिश्ता In Pakistan, actually, the cultural practices in term of women trafficking are not recognized because people are so used to and they internalize the whole concept of bride price and swara. They never realize how these bad customary practices convert into the issue of women trafficking. I have a lot of people who have given me a lot of people who have given me a lot of जे मकसद मेरा माँ बाप सब उधर है मैं से तो शादी करने की कोई ज़रूरत नहीं मैं मेहनत मजदूरी करके खाना उन्होंने कहा नहीं इधर कोई मेहनत मजदूरी नहीं जब तक शादी नहीं कर सकते इधर रह नहीं सकते जी इधर आए भी नहीं सकते इसीलिए मकसद है उन्होंने मेरा साथ मकसद बहुत वो मेरा मामा का लड़का ही मुझे मारा मार पीट के फिर इसके साथ मुझे दिया जब दिया मैंने मकसद कबूल कर लिया जो मेरा मुकद्दर में लिखा हुआ था वही मुझे मिल गया अभी देखिए लोके का घर में मैं मेहनत करती हूँ खाती हूँ अपना मियाँ के साथ बच्चों के साथ अब रहती हूँ उनकी मौत की भी खबर मुझे आती रही कि आज फलाने बॉर्डर पे फलाना मर गया फलानी जगह पे फलाना मर गया फिर मुझे सुकून आ गया फिर मैंने बोला चलो अच्छा हुआ एक तो एक आदमी मरने से पता नहीं कितने 100 औरतें बेचारी बच गई वो जब बाजी जाते थे ना 10-10, 20-20 इकट्ठे ले आते थे फिर रस्ते में कोई भी प्रॉब्लम हो औरत से आला औरत से कराते थे काम अभी मिसाल है रस्ते में रेंजर वालों ने पकड़ लिया मिलिट्री वालों ने पकड़ लिया औरतें दो दे देते थे चलो भाई बेताशा करप्शन हो गई तो अब ऐसे चैनल बन गए हैं बाकायदा लोगों के जो ये काम करते हैं तो कराची से बहुत बड़े बड़े ग्रुप हैं जो काम कर रहे हैं और उसमें लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के लोग भी इन्वॉल्व हैं उसके अंदर क्योंकि बॉर्डर जो है वो उनके बगैर मर्जी के क्रॉस नहीं हो सकता वो जो एजेंट है उन लोगों को क्या है वो तो मकसद पैसे की लालच में कुछ भी कर सकते हैं यहाँ मूसा कालू ने मुझे एक खातून थी साबरा उसने मुझे कुछ थोड़ी बहुत मालूमात फराहम की थी वो उसके बाद मैंने सुना कि उसको नामालूम अफराद ने गोली मार कर हलाक कर दिया कौन लोग थे किसने गोली मारी कौन लोग थे कैसे मर गई So if we include internal trafficking in the trafficking ordinance and nominate other agencies which are dealing with such cases, so far the FIA is the only agency which is nominated in this ordinance. If we nominate police, the Coast Guard and Pakistan Rangers, Pakistan levies and the frontier corps, and it will give us an idea that how many instances and how many attempts have been made of trafficking from Pakistan and into Pakistan.